Hello everyone, welcome back to ICSE Easy Learn. So today in this video, we are starting with absorption by roots, that is chapter 4 from plant physiology of class 10 ICSE. So without wasting time, let's get into the video. So plant physiology, what is it? So when talking about plants, we are talking about the structure, means about the function of the cell, tissues, as an organism whole or the organ system, we can say. So un sab ke baare mein study karna in plants, that is called the plant physiology. Okay, and this plant physiology, in this there is a most important process that is termed as osmosis. So usse hum bolte hain osmosis ya fir diffusion, jiske through jo ye water hai ye absorb kiya jata hai by the plants. As the word absorption by root states, kya pata chal raha hai absorption by root se, that something is absorbed by the roots. Now what is absorbed? That is water and minerals. So अब देखते हैं कि क्यों चाहिए, what is the need of this water and minerals for the plants. Let's answer that question. So first answer is photosynthesis. For the to carry out the process of photosynthesis, plants need water. Raw material use करके photosynthesis में glucose form करते हैं, that is C6H12O6. So H2O acts as a raw material for which the plants make glucose. Second is transpiration. In transpiration, generally water is used from plants. Water is continuously lost so as कि जो plant है hot weather conditions में जो plant है वो stabilize कर सके अपने temperature को, ताकि जो enzymes हैं वो भी protected रह सकें, और इसीलिए वो water को lose कर देता है through the aerial parts of the plant. ठीक है, that is transpiration. And also the second is to create the suction force. And why to create the suction force? That we'll study further, that why the suction force is needed. Third one is transportation. What happens? Let's see. So transportation, as the name itself suggests, transport कर रहा है किसी चीज़ को. So like कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं या फिर कुछ substances ऐसे होते हैं जो जब water के अंदर dissolve होंगे वो तभी आगे travel कर पाएंगे. So that's why we need, the plants need water. ठीक है, क्योंकि कुछ minerals या कुछ ions हैं जो when dissolved in water उसके बाद ही वो plant के अंदर travel कर सकते हैं. And the last one is mechanical stiffness. That is mechanical stiffness. So mechanical stiffness is a condition to remain in a turgid. So now this is the structure of the root hair. So let's look into it. So सबसे पहले क्या है, जो outer layer, मतलब ये epidermal cell है generally. Outermost covering है cell wall, and we know कि cell wall allows everything. It is freely permeable. It allows every substance to move inside and to move outside. Next is cell membrane, which is selectively permeable. Selectively permeable in the sense it allows only selected substances or selected material to move in and out. Okay, so this is the cell membrane, the second membrane. Then this pink portion, you can see this pink portion, this one is cytoplasm. Or cytoplasm ke andar hi vacuole hota hai, matlab ki is agar is second wale mein dekhe yahan pe to isme jo ye wala part hai, dotted portion jo hai, this is cytoplasm. Aur isi ke andar vacuole present hai. तो ये साइटोप्लाज्म हो गया, और इसी के अंदर ये जो ब्लू पोर्शन, दैट इज वैक्यूल, जो आगे तक एक्सटेंड कर रहा है, और लास्ट में ये यहाँ पे न्यूक्लियस है. क्योंकि वैक्यूल का साइज इतना बड़ा है तो न्यूक्लियस को अकॉर्डिंग टू द शेप या फिर जो एक्सटेंशन हुई है वैक्यूल के, वो यहाँ पर कोने में आ गया. ठीक है, न्यूक्लियस कैन बी एनीवेयर, इट इज नॉट द फिक्स्ड पोजिशन. ठीक है, सो दिस वन इज द फुल्ली ग्रोन रूट हेयर, एंड दीज आर एट द बिगिनिंग स्टेज और द न्यूली ग्रोइंग रूट हेयर्स. सो वट आर द अडेप्टेशन फॉर द रूट हेयर. तो अडेप्टेशन क्या है, फिर करेक्टरिस्टिक्स क्या है रूट हेयर्स की, दैट दे कैन एब्जॉर्ब वाटर. अभी हमें वो देखना है. सो फर्स्ट इज जो सर्फेस एरिया है, द सर्फेस एरिया ऑफ रूट हेयर इज एनॉर्मस. तो जो सर्फेस एरिया है वो एनॉर्मस है. एनॉर्मस मतलब कि बहुत ज़्यादा है. तो अभी ये सिर्फ एक स्ट्रक्चर है, सिर्फ एक रूट हेयर है. ऐसे ऐसे थाउजेंड्स एंड हंड्रेड्स बहुत ज़्यादा रूट हेयर होते हैं, और कई बार जो ये रूट हेयर्स होते हैं ये किलोमीटर्स तक, मतलब लेंथ कवर कर लेते हैं, कवर अ लेंथ ऑफ मेनी किलोमीटर्स इन शॉर्ट अगर हम कहें तो. सो उस वजह से ये जो प्लांट्स हैं ये ईजिली वाटर को एब्जॉर्व कर सकते हैं. लाइक डेजर्ट्स में हमें पता है, तो डेजर्ट में क्या होता है, दूर दूर तक पानी नहीं होता, तो जहाँ मतलब वहाँ पर जो ट्रीज़ होते हैं उनके रूट हेयर्स भी इसी तरीके से किलोमीटर्स तक एक्सटेंड करते हैं इन द सर्च ऑफ वाटर. वो अंदर भी जाते हैं, मतलब लेंथ और ब्रेथ दोनों में वो एक्सटेंड करते हैं जो डेजर्ट में होते हैं. लेकिन अगर हम जनरल एग्जांपल लें तो बालसम है हमारे पास,
जो कि एक सिंपल गार्डन प्लांट है, उसको हम प्लग करेंगे या फिर अपरूट करेंगे जेंटली, तो वी कैन सी दैट देयर इज अ बंच ऑफ रूटलेट्स. ठीक है, नाउ सेकेंड करेक्टरिस्टिक इज दैट द रूट हेयर्स, सो रूट हेयर्स इज हाईली कंसेंट्रेटेड, मतलब कि रूट हेयर के अंदर जो सेल सैप है, रूट हेयर का जो सेल सैप है दैट इज हाईली कंसेंट्रेटेड. हाईली कंसेंट्रेटेड का मतलब क्या होता है? हाईली कंसेंट्रेटेड मतलब कि कंसेंट्रेशन ग्रेडियंट क्या होता है? कंसेंट्रेशन मीन्स जहाँ पे सॉल्यूट की अमाउंट ज़्यादा हो, जहाँ पे सॉल्यूट की अमाउंट ज़्यादा हो. सो यहाँ पे सॉल्यूट ज़्यादा है मतलब, तो हाईली कंसेंट्रेटेड जो ये सेल सैप है ये हाईली कंसेंट्रेटेड है, मतलब कि यहाँ पे सॉल्ट की अमाउंट ज़्यादा है और वाटर की अमाउंट कम है. वेयर एज अगर हम सॉइल में देखें, अगर बाहर सॉइल में देखें तो वो लो कंसेंट्रेटेड, लो कंसेंट्रेटेड, लो कंसेंट्रेट मतलब सॉल्यूट, मतलब कि लो अमाउंट ऑफ सॉल्यूट, मतलब कि सॉल्ट कम है सॉइल में. अगर हम सॉइल की बात करें, ठीक है, तो सॉइल में सॉल्ट क्या है? कम है. और जो वाटर की अमाउंट है, वाटर कंसेंट्रेशन जो है वो हाई है. सो दैट्स वाई हमेशा वाटर कहाँ से ट्रेवल करता है? हायर कंसेंट्रेशन टू लोअर कंसेंट्रेशन. तो अंदर वाटर कंसेंट्रेशन इज लो, आउटसाइड वाटर कंसेंट्रेशन इज हाई. सो दैट्स वाई इट विल मूव फ्रॉम आउटसाइड टू इनसाइड द सेल सैप. द थर्ड वन इज रूट हेयर्स हैव थिन वॉल्स. तो उसकी थिन वॉल्स होती हैं, यूनिसेलुलर मेम्ब्रेन है और ऊपर से सेल मेम्ब्रेन है. सो द सेल वॉल इज थिन एंड परमिएबल. तो ये वाटर मॉलिक्यूल्स को और जो वाटर के अंदर डिजॉल्व सब्सटेंसेस हैं उनको अलाउ करेगा दैट दे कैन पास थ्रू द सेल वॉल और द सेल मेम्ब्रेन. ठीक है, अब सेल मेम्ब्रेन जो है वो बहुत ही थिन है और सेमी परमिएबल है. सो इट अलाउज वाटर मॉलिक्यूल्स टू पास थ्रू बट नॉट द लार्जर मॉलिक्यूल्स. मतलब कि जो सेल वॉल है ये अलाउ कर देती है हर एक सब्सटेंस को अंदर आ जाते हैं, लेकिन उसके बाद सेल मेम्ब्रेन प्रेजेंट है जो सिर्फ वाटर को अलाउ करेगी और जो डिजॉल्व सॉल्ट्स हैं उनको, बट जो लार्जर मॉलिक्यूल्स हैं डिजॉल्व सॉल्ट्स के उनको अलाउ नहीं करेगी. सो दीज आर द थ्री करेक्टरिस्टिक्स दैट हेल्प द रूट हेयर्स और रूट टू एब्जॉर्ब वाटर फ्रॉम द सॉइल. नाउ देयर आर फाइव मेन फिनोमिनास थ्रू विच प्लांट्स एब्जॉर्ब वाटर और थ्रू विच द प्लांट्स कंडक्ट वाटर. Now, out of the four phenomena, the four main phenomena for which upward conduction takes place, उनमें से the first is imbibition. तो imbibition में क्या होता है? Generally, ये एक phenomena है जिससे कि कोई भी living या फिर dead plant cell है वो absorb करता है water by surface attraction. मतलब कि like this is the leaf और यहाँ पर अगर हम water spread out कर देंगे, फिर water की कुछ droplets होंगी, so वो leaf की जो cells हैं वो उसको absorb कर लेंगी, and this process is known as imbibition. एंड ओनली मतलब कुछ परसेंट, ओनली 1% वाटर ही इस प्रोसेस के थ्रू एब्जॉर्व किया जाता है बाय द प्लांट्स. द सेकेंड इज द डिफ्यूजन. तो सेकेंड प्रोसेस है डिफ्यूजन. सो डिफ्यूजन क्या है? ये भी एक फिनोमिना है जिसमें कि फ्री मूवमेंट ऑफ मॉलिक्यूल्स ऑफ अ सब्सटेंस, और वो सब्सटेंस कोई भी हो सकता है, मतलब कि एक मूवमेंट होती है, फ्री मूवमेंट होती है, रैंडम मूवमेंट होती है, इट कैन बी इन एनी डायरेक्शन फ्रॉम द रीजन ऑफ इट्स हायर कंसेंट्रेशन. कोई भी सब्सटेंस हो सकता है, सॉल्यूट, सॉल्वेंट, गैस, लिक्विड, कुछ भी हो सकता है. वो हायर कंसेंट्रेशन कंसेंट्रेटेड रीजन से लो कंसेंट्रेटेड रीजन की ओर ट्रेवल करेगा. सो हायर कंसेंट्रेशन टू द लोअर कंसेंट्रेशन वेन एवर दे आर कैप्ट इन डायरेक्ट कॉन्टैक्ट. सो यहाँ पे है जब वो सर्फेस अट्रैक्शन, जब वो एक दूसरे के साथ सर्फेस अट्रैक्ट होगा, ये कंडीशन है इम्बाइबेशन के लिए. और डिफ्यूजन के लिए कंडीशन है वेन एवर दे आर कैप्ट इन डायरेक्ट कॉन्टैक्ट. एंड सपोज इफ आई टेकिंग एग्जाम्पल ऑफ गैस, सो वेन एवर यू स्प्रे अ परफ्यूम इन अ कॉर्नर ऑफ अ रूम, सो यू कैन सी आफ्टर सम टाइम जो फ्रेगनेंस है परफ्यूम की, दैट यू कैन स्मेल इवन इन एनी कॉर्नर ऑफ द रूम. किसी भी कॉर्नर में चले जाओ, वहीं पे आपको वो फ्रेगनेंस आप स्मेल कर सकते हो. इन शॉर्ट, सिमिलरली लिक्विड्स में लाइक वाटर है, वाटर के हमने कोई भी सॉल्यूबल डाई ले ली, कोई भी टैबलेट ले ली, तो दिस इज द टैबलेट. सो यहाँ से क्या होगा? ये मूवमेंट होगी, हाई कंसेंट्रेटेड है, ये लो रीजन कंसेंट्रेशन ग्रेडियंट, यहाँ लो है और यहाँ पे हाई है. सो यहाँ से क्या होगा? हायर टू लोअर. सो लाइकवाइज ये पूरे बीकर में स्प्रेड हो जाएगा. And this process is known as diffusion. Next is about osmosis. So now we are studying about osmosis, that what is osmosis. So osmosis is also a type of phenomena जिसमें क्या होता है, जो water movement है या फिर किसी भी substance की movement होती है, मतलब mainly तो water molecules की ही movement होती है, higher concentrated region से lower concentrated region, when there is a semi-permeable in between. मतलब कि बीच में semi-permeable membrane, एक साइड highly concentrated solution, एक साइड low concentrated. So वह high to low concentrated move करेगा जब बीच में एक semi-permeable membrane हो. Now let us see through this experiment. तो इसमें क्या है? We have to take one thistle funnel, और इस thistle funnel के अंदर you can see this green portion. So ये green portion क्या है? This is sugar solution.
सो ये शुगर सॉल्यूशन है। अब इसके साथ जो ये वाला पार्ट जो दिख रहा है, दिस इज सेलोफेन पेपर, ये सेलोफेन पेपर लगाया गया है। व्हाई इज दिस सेलोफेन पेपर अटैच्ड? यहाँ पे हम एग मेम्ब्रेन भी यूज़ कर सकते हैं, एनिमल ब्लेडर भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर हम कोई भी एक विस्किंग बैग भी वी कैन यूज़। तो क्यों यूज़ कर रहे हैं? बिकॉज दे आर सेमी परमिएबल। हमें ऑस्मोसिस के प्रोसेस को डेमोन्स्ट्रेट करना है, सो दैट्स वाई हम सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन के लिए सेलोफेन पेपर, एनिमल ब्लेडर, एग मेम्ब्रेन, विस्किंग बैग, ये सब यूज़ करेंगे, ठीक है। सो यहाँ पे हमने सेलोफेन पेपर यूज़ किया है। तो यहाँ से क्या होगा, ये शुगर सॉल्यूशन है। अब यहाँ से एक्सपेरिमेंटल जो ये सेटअप है, इससे हमें क्या पता चल रहा है कि जो वाटर का लेवल है, मतलब कि ये इनिशियल लेवल है, यहाँ पे दिस इज द इनिशियल लेवल, यहाँ से फाइनल लेवल यहाँ तक पहुँच गया। सो लेट्स सी एंडोस्मोसिस एंड एक्सोस्मोसिस। सो एंडोस्मोसिस में क्या होता है, वाटर एंटर्स द सेल, ठीक है। एंडोस्मोसिस में सपोज दिस इज अ सेल, वाटर जो है आउटसाइड वाटर एंटर्स इनटू दिस सेल। सो इससे क्या होगा, दिस विल बिकम टर्जिड, जो सेल होगा वो टर्जिड हो जाएगा। एंड दिस स्टेट और दिस टाइप ऑफ सॉल्यूशन इज कॉल्ड हाइपोटोनिक सॉल्यूशन, मतलब कि जो H2O है एंडोस्मोसिस में वाटर सेल के अंदर एंटर करता है और हाइपोटोनिक सॉल्यूशन बोलते हैं इस टाइप के सॉल्यूशन को, ठीक है। एक्सोस्मोसिस के बारे में बात करें तो एक्सोस्मोसिस क्या है, आउटवर्ड डिफ्यूजन ऑफ वाटर। इसमें क्या होता है, आउटवर्ड डिफ्यूजन ऑफ वाटर टेक्स प्लेस थ्रू अ सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन व्हेन द सराउंडिंग सॉल्यूशन इज मोर कंसंट्रेटेड। तो ज़्यादा कंसंट्रेटेड अगर सराउंडिंग वाटर या फिर सराउंडिंग सॉल्यूशन, तो क्या होगा, वाटर बाहर आएगा, दैट इज एक्सोस्मोसिस, और उस टाइम पे जो सॉल्यूशन होगा दैट विल बी हाइपोटोनिक। तो एंडो मतलब कि हाइपो, एंडो इज रिलेटेड विद हाइपो, तो ऐसे याद कर सकते एंडो हाइपो, एक्सो इज हाइपर, एक्सो इज हाइपर, ठीक है।